साइलेंट रहिए जी, आप लोग साइलेंट रहिए, है ना। इनका थोड़ा देख लेते हैं एक बार। क्या नाम है जी आपका? घनश्याम। घनश्याम, कहाँ से आते हैं घनश्याम? गोवर्धनपुर से सर। गोवर्धनपुर से, है ना। कब से टाइपिंग कर रहे हैं आप? 5 दिन हो रहे हैं। 5 दिन? जी सर। ओनली 5 दिन? जी सर। 10 मिनट 20 मिनट कितना टाइपिंग करते हैं आप लगभग? सर कभी कभी ज़्यादा हो जाता है, 1 घंटा जैसे। अच्छा, कभी ज़्यादा होता है कभी कम होता है। जी सर। चलिए ठीक है, गुड। और 1 मिनट टाइम है आपके पास, जितना फास्ट कर सकते हैं करिए, है ना। जी सर। सबको मैंने 1.5 मिनट का टाइमिंग ही दिया है। परफॉर्मेंस जिसका अच्छा है उसका थोड़ा ज़्यादा लिया। ऐसे ही उंगली रखना हमेशा, है ना। जी सर। ये सही तरीके हैं टाइपिंग करने के। और लोग रेडी रहना जी। लेकिन घनश्याम थोड़ा और प्रयास करिए, है ना। जी सर। जो टाइपिंग है अभी थोड़ा एकदम उतना भी वो नहीं है, बट आपको ज़्यादा प्रयास करने की ज़रूरत है ना। जी सर। अभी तो 5 दिन हुआ है, जी। धीरे धीरे करेंगे तो थोड़ा फास्ट हो जाएगा, है ना। जी सर। चलिए ठीक, ओके, स्टॉप।